काफी दिनों से उर्फी जावेद का ड्रेस का न्यू वीडियो नहीं आया था, तो मैंने सोचा बेचारी सुधर गई होगी, लेकिन अफसोस ये मेरा गलतफहमी था। मैं ये सोच रहा हूँ कि ये ड्रेस पहन के टॉयलेट कैसे जाती होगी। सही बोलूं तो एक पल के लिए कुत्ते की पूंछ सीधी हो सकती है, लेकिन उर्फी जावेद कभी सुधर नहीं सकती। ये बड़ी अच्छी बात कही आप।